नासिक का ये प्लेस 90% लोगों को नहीं पता। तो क्या आप अपने पार्टनर या अपने दोस्तों के साथ ऐसी जगह जाना चाहोगे? फॉलो करो, वरना ऐसे प्लेसेस आप मिस कर दोगे। सो वेलकम टू MTDC बोट क्लब, वन ऑफ द बेस्ट हिडन स्पॉट इन महाराष्ट्र। इस बोट क्लब में बोटिंग करते वक्त जो व्यू मिलता है ना, इट्स अनरियल। मलंग सी, रातें सुरंग सी। तो टैग करो अपने पार्टनर या अपने फ्रेंड्स को जिसके साथ आप जाना चाहते हो, वीकेंड प्लान कर रहे हो। सो दिस प्लेस इज मस्ट फॉर यू।